ये देखिए दोस्तों, सुबह का टाइम कैसे सुबह सुबह का ये दृश्य है। देखिए पहाड़ियाँ जो सामने आपको दिखाई दे रही हैं, ये केले का पेड़ है। अभी आपको पहाड़ियाँ दिखाता हूँ। ये देखिए पहाड़ियाँ चारों तरफ, कैसे पहाड़ियाँ, ये खेत हैं। ये देखिए हिमाचल में इस टाइप के खेत होते हैं। ये देखिए पहाड़ियाँ आपको साफ दिखाई दे रही होंगी। ये देखिए इस तरह का ये जो जानवर है, ये हिमाचल में पाया जाता है। इसकी पूंछ जो होती है बहुत तेज होती है, किसी तलवार की तरह मान सकते हैं आप, उस तरह की होती है। ये ज़्यादातर हिमाचल में ही देखा जाता है। इस तरह का जानवर किसी को नुकसान नहीं पहुंचाता है।